दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप खांसी के लिए घर पर आयुर्वेदिक गोलियां कैसे बना सकते हैं। दोस्तों इस गोलियों से पुरानी खांसी 2 सप्ताह में ठीक हो जाती है। तो चलिए जान लेते हैं। आप क्या करें, काली मिर्च और मिश्री बराबर वजन लेकर पीस लें। अब इसका जो पाउडर बनेगा उसमें आप इतना ही देसी घी मिला लें, यानी कि जितना ये पाउडर है उतना ही आप देसी घी मिला लें। उसके बाद इसकी अच्छे से आप छोटी छोटी गोलियां बना लें। दोस्तों आपको ये गोलियां बेर जितनी बड़ी बनानी है। अब आपको एक एक गोली दिन में 4 बार चूसनी है। ऐसा करने से दोस्तों आपकी हर प्रकार की खांसी दूर हो जाती है। सूखी खांसी है या फिर तर खांसी है वो दूर हो जाती है। दोस्तों जब भी आप पहली गोली चूसेंगे तभी से आपको लाभ महसूस होना शुरू हो जाएगा। खांसी के अतिरिक्त ये उपाय ब्रोंकाइटिस, गले की खराश, गला बैठना आदि रोगों में बहुत लाभदायक होता है। तो दोस्तों ये था, अगर आपको ये खांसी की समस्या है तो आप घर पर आयुर्वेदिक गोलियां कैसे बना सकते हैं। ये पूर्णतः लाभदायक होती है और हानि रहित होती है। जानकारी पसंद आई हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।